पैनासोनिक के इस इन्वर्टर एसी को दोस्तों आज हम चेक करने आए हैं कस्टमर के घर पर। तो दोस्तों इस एसी को जब हमने चालू किया H11 का एरर आ रहा था। एरर की डिटेल जानने के लिए दोस्तों हमने पीसीबी के ऊपर के टॉप पैनल को खोल दिया, पीसीबी के एरर कोडों की डिटेल्स के बारे में जाना। तो ये कम्युनिकेशन का एरर को मिटाने के लिए दोस्तों सबसे पहले हम नीचे इंडोर पे गए, इंडोर पर न्यूट्रल लाइन के वोल्टेज चेक किए और फिर कम्युनिकेशन पर वोल्टेज चेक किए। उसके बाद दोस्तों हम आउटडोर पे गए, आउटडोर पे सबसे पहले हमने न्यूट्रल लाइन के वोल्टेज चेक किए। न्यूट्रल लाइन के वोल्टेज दोस्त नीचे जैसे इंडोर पे आ रहे थे वैसे ही दोस्तों हमको ऊपर आउटडोर पर मिले। उसके बाद दोस्तों हमने फिर कम्युनिकेशन के वोल्टेज चेक किए, तो जैसे हमको नीचे इंडोर पे वोल्टेज मिले थे वैसे ही हमको ऊपर आउटडोर पर वोल्टेज। तरीके से दोस्तों हमने पता लगा लिया कि इसकी जो कनेक्शन वायर है इंडोर टू आउटडोर वाली वो बिल्कुल ओके है। इसकी मेन पीसीबी जो आउटडोर में लगी हुई वो खराब है।